नहीं आऊंगा मैं तेरे साथ। क्या हुआ? जहाँ पे भी जा लुगाइयों वाली हरकतें करता रहता। बिल दे अब। पता नहीं कौन सी हरकतें कर दी यार। कितना हुआ भैया? चल अब। के लिए साला कर क्या रहे हैं यहाँ पे? क्या हुआ भैया? इतनी रात को घर से बाहर बैठकर क्यों रो रहे हो? रो नहीं तो और क्या करूं भाई, सब लुट गया, बर्बाद हो गया मेरा। क्या हुआ भैया? ये देखो मेरी बीवी कुछ दिनों पहले ही भगवान को प्यारी हो गई, इसके अलावा कोई नहीं था मेरा। अब क्या करूं मैं ऐसी जिंदगी का। कोई बात नहीं भैया, हौसला रखो। जो इस दुनिया में आया वो जाएगा। अच्छा, क्या नाम है भैया जी आपका? मुरारी। तो गया बेटे। मुरारी भाई लोगे? ले लेंगे, बना लीजिए थोड़ा सा। ये फंस गया। भैया एक हमारा, एक आपका, तीसरा किसका है? एक क्वेश्चन। ये मेरी बीवी का। बहन ले पेप्सी पिएगी? भाई मम्मी सुबह सुबह पी आया ये। मत पी, नहीं पीनी तो मम्मी मुझे बुलाएंगे। मुझे खत्म आ रहा है, उससे पूछ के आते हो बाजार जा रहा है कि नहीं। अरे पर तू तो बहरा है और वो भी, तुम दोनों एक दूसरे की बात समझो कैसे? हाँ गाड़ी की बैटरी फुल है। मेरे पापा क्यों मर गए ऐसे बोल रहा है? अब तो साले तेरे खर्चे भी तो मैं ही उठा रहा हूँ। तो माँ बाप से ज्यादा खर्चे उठा रहे हो क्या? अरे मैडम, इसके कुछ ऐसे भी खर्चे हैं जो अभी कैमरे के सामने नहीं बता सकते। भाई अब तेरी एज भी हो गई, अब तो शादी कर ले। हाँ यार करूंगा, कोई जॉब करने वाली लड़की मिल जाए तो कर लूंगा। भाई चौराहे पे धंधे करने वाली चलेगी?